इसमें ऐसा होता है कि एक जो लड़की होती है वो लड़के को लालच देके कहीं सुनसान विस्तार में लेके जाती है वहां पर जो लड़की का जो ग्रुप होता है वो पहले से ही तैनात रहता है तो जैसे ही वो वहां पर पहुंचते हैं वो लोग उनका घेरा कर लेते हैं वहां पे उनके साथ बोला चाली थोड़ी बहुत मारा मारी करते हैं और साथ ही साथ वो जो लड़का होता है उसको ब्लैकमेल किया जाता है कि आप अभी के अभी तुम पैसे दो अदरवाइज़ तुम्हारे ऊपर बलात्कार या दूसरी शरीर संबंधित गुनाओं का हम केस दर्ज कर देंगे तो उस सिचुएशन में देर रात में टाइम पे वो लड़का घबरा जाता है और जितने भी उसके पास पैसे होते हैं फिजिकली या फिर जो ऑनलाइन पैसे होते हैं वो ट्रांसफर कर देता है तो यही एक स्टोरी के तहत सर थाना पुलिस स्टेशन विस्तार में दो गुना दाखिल हुए थे तो जिसमें हमने टेक्निकल तपास करते और ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेसिस पे दो आरोपियों को पकड़ा है जिसमें से एक आरोपी का नाम है मार्मिक भूपत भाई भूवा जिसकी उम्र तैतीस वर्ष है वो ड्राइविंग का काम करता है और कामरेज का रहने वाला है और दूसरी जो महिला है उसका नाम है शीतल बेन उसकी उम्र बत्तीस साल की है और वो अमरोली की रहने वाली है तो दोनों केसेस में हमने जो तो सेक्शन दाखिल किए हैं वो एक्सटॉर्शन किडनेपिंग शरीर संबंधित गुना और जो हर्ट है उनके किया है इन दोनों केसेस में जो विक्टिम था जो लड़का था एक केस में उसने सत्रह हज़ार का आसपास ट्रांसफ़र किए थे और एक में साढ़े बारह हज़ार परंतु ये जो हमने दोनों गिरफ्तारी की है उससे हम ये अवेयरनेस क्रिएट करना चाहते हैं कि ऐसा कोई भी अगर हनी ट्रैप से रिलेटेड केस होता है आप अपने पास की चौकी या पुलिस स्टेशन में जाएं वहां कंप्लेंट करवाएं ताकि इन तरह के गुने